दोस्तों, इंडियन रेलवे ने ट्रेन से पंखों की चोरी को रोकने के लिए ऐसा दिमाग लगाया है कि चोर चाह के भी उन पंखों को नहीं चुरा सकते। क्या है वो तरकीब, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले ये जानते हैं कि घरों में हम दो तरह की बिजली का इस्तेमाल करते हैं, एसी और डीसी। घरों में जो बिजली आती है वो मैक्सिमम 220 वोल्ट की होती है और जो डीसी होती है वो पावर 5, 12 या 24 वोल्ट की होती है। लेकिन ट्रेन में लगाए जाने वाले पंखों को कुछ ऐसे डिजाइन किया जाता है कि वो सिर्फ 110 वोल्ट डीसी से चलते हैं। तो मतलब ये है कि अगर चोर उसे चुरा भी ले तो घर पे वो चाह के भी इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते।